वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है. व्हिडिओ करताना हे थोडं घट ग्रिप नाही सर बरं ते कसं ते देतो की देतो की मी स्टार्ट करतो. अब बाइक की चेन जो है वो फिट हो चुकी है और यहाँ पर हम टायर लेने की बात कर रहे हैं. यहाँ पर देख सकते हो मेरा भाई टायर पकड़ा हुआ है दोनों हाथों में, एक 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 आगे के हिस्से का टायर और एक पीछे का हिस्से का टायर. तो बाद में इसे लगाते हैं. अब फ़िलहाल मुनगोड जाते हैं. तो यहाँ पर देख सकते हो ऑन द वे मुनगोड के लिए जा रहे हैं. तो इस क्रॉस में पहले हमें यहाँ पर टिबेटियन कैंप का ये बिल्डिंग मिलता है. यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर इसका मेन गेट है, ये मेन गेट है इसका. सारे टिबेटियंस के घर हैं. जब टिबेटियंस यहाँ पर भाग के आए थे, यानी कि तिब्बत छोड़कर इधर आए थे, तो मैसूर, मुनगोड़ और कोलकाता में रहने लगे. तो यही एक शहर है जो हम रहते हैं, उसी शहर में ये टिबेटियंस अभी फ़िलहाल रहते हैं. तो बहुत सालों से रह रहे हैं. यहाँ पर देख सकते हो कितनी अच्छी तरह डेवलपमेंट है इनमें. और ये सब टिबेटियंस फार्मिंग वगैरह सब कुछ करते हैं. कुछ ही लोग करते हैं, सब लोग नहीं करते. यहाँ पर देख सकते हो ऊपर से ड्रोन छोड़ कर देखोगे तो कुछ बहुत ही अच्छा लगेगा. यानी मस्त आहे. पुढे जाऊ होतं काय हां तरी असतील.
करते रहते हैं। अब हमने पेट्रोल डाल लिया है और यहाँ पर देख सकते हो पेट्रोल 101 रुपीज़ 0.24 रुपीज़ इतना महंगा हो चुका है। और यहाँ पर क्या भी कर सकते हैं, जब डिमांड ज़्यादा हो सप्लाई कम हो तो कुछ ऐसा ही होता है, सब प्राइजेस बढ़ जाते हैं। तो हम चलते हैं चेयर्स और यहाँ पर कुछ सामान खरीदने। तो यहाँ पर शॉप के सामने आ चुके हैं। अब कुछ ख़रीदारी करेंगे और देखेंगे कितना बिल होगा क्या होगा। और यहाँ पर देख सकते हो मिरर के सामने मैं का सामान खरीद लिया है और यहाँ पर चेयर्स खरीद लिया है। और यहाँ पर वेटिंग मशीन लेनी थी लेकिन यहाँ पर नहीं मिली आज, तो इन्होंने बोला 2 दिन छोड़कर मिलेगी। यहाँ पर इसका बिल देख लेते हैं और यहाँ पर कैश डिपॉजिट कर यहाँ से चलते हैं घर के लिए। तो इसका बिल हुआ 1910 रुपीज़। और यहाँ पर हमें वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, ताकि यहाँ पर जो चेयर्स सभी लेकर जाना है मुझे बाइक के ऊपर ही, तो इसलिए बहुत ही लगेज होगा। बाय बाय।